بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وقال سبحانه وتعالى إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس شهادة الله لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان تمام قسم کی تعریفات ہر طرح کی بڑائی بزرگی اللہ جل وعلا کے لیے لائق و سزاوار ہے جو ہم سب کا خالق مالک رازق ہے تن تنہا پوری دنیا پر بادشاہت کر رہا ہے ہم سب کے سب اس کے محتاج ہیں وہ ہم میں سے کسی کا بھی محتاج نہیں بشبہ درود و سلامتی ہو تمام انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام پر خصوصا نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کو رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا دین بھائیوں اور دوستوں آج کے خطبہ جمعہ کا موضوع ہے زکوٰۃ کی اہمیت و فضیلت اور زکوٰۃ نہ دینے والوں کا انجام زکوٰۃ کا معنی ہوتا ہے بڑھنا نشونما پانا پاکیزہ ہونا چونکہ زکوٰۃ دینے سے زکوٰۃ دینے والے کا مال مزید بڑھ جاتا ہے اس کے مال میں اضافہ ہو جاتا ہے اس کا مال پاک ہو جاتا ہے اسی لیے اس کو زکوٰۃ کہتے ہیں زکوٰۃ کا معنی ہی ہوتا ہے بڑھنا نشونما پانا اور پاکیزہ ہونا جیسا کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات اللہ رب العالمین سود کو مٹا دیتا ہے صدقات اور زکوٰۃ میں اضافہ فرماتا ہے صدقات اور زکوٰۃ کو بڑھا دیتا ہے اور صحیح مسلم میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ما نقصد صدقت من مال جو بندہ صدقہ کرے زکوٰۃ دے تو اس کو یقین کرنا چاہیے کہ اس کا مال گھٹتا نہیں ہے صدقہ اور زکوٰۃ سے مال گھٹتا نہیں ہے بلکہ مال بڑھتا ہے زکوٰۃ انسان کے مال کو پاک کر دیتی ہے اور صاحب مال کو وہ کنجوسی اور گناہوں سے پاک کرتی ہے گناہوں سے محفوظ کر لیتی ہے جیسا کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا کہ خذ من اموالہم صدقۃ تطہرہم وتزکیہم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے ان کے مالوں میں زکوٰۃ لیں جس کے ذریعے آپ انہیں گناہوں سے پاک کر دیں اور ان کے مال اور اجر میں اضافہ کر دیں تو زکوٰۃ سے مال پاک ہو جاتا ہے صاحب مال گناہوں سے پاک ہوتا ہے شریعت میں زکوٰۃ کی بڑی اہمیت ہے زکوٰۃ ارکان اسلام میں سے ایک ہے اسلام کی بنیاد جن پانچ چیزوں پر ہے ان میں سے ایک زکوٰۃ بھی ہے صحیح بخاری میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بنی الاسلام ولا خمس اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر
इस बात की गवाही देना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है, नमाज कायम करना, जकात देना, हज करना और रमजान का रोजा रखना। इमाम नौवी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि शहादतैन के बाद नमाज और जकात इस्लाम के अहम तरीन अरकान में से है, और यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में 82 मरतबा नमाज के साथ साथ जकात का भी तज़किरा किया, नमाज के साथ साथ नमाज के फौरन बाद जकात का भी जिक्र किया 82 मरतबा। यानी जितनी अहमियत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नमाज को दी है उतनी ही अहमियत जकात को भी दी है कि जिस तरीके से नमाज पढ़ते हो उसी तरीके से जकात भी दो। जकात की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पिछली उम्मतों को भी इसका हुक्म दिया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी तमाम शरीयतों में जकात को फर्ज किया, सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया में इस जकात को फर्ज नहीं किया बल्कि आदम अलैहिस्सलाम से लेकर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जितनी भी उम्मत है तमाम उम्मतों के अंदर बिला इस्तिथना अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़कात को फर्ज किया। आप इससे ज़कात की अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं, अगर ज़कात की अहमियत शरीयत में इतनी ज़्यादा ना होती तो अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी एक उम्मत से ज़कात को हटा लेता, लेकिन तमाम उम्मतों के अंदर ज़कात को फर्ज करने का मतलब यह है कि यह बहुत अहम चीज़ है, एक ऐसी कंपलसरी चीज़ है कि अगर तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की शरीयत को फॉलो करते हो तो ज़कात देना ही होगा, अपने माल में से ज़कात अदा करना ही होगा। इसके बहुत फ़ायदे हैं। अब तुम ना समझो है उम्मत मुहम्मदिया कि सिर्फ तुम्हारे मालों में ज़कात है, बल्कि पिछले तमाम उम्मतों में अल्लाह ने इसको फ़र्ज किया, इसलिए तुम पर भी फ़र्ज है, लिहाजा तुम ईमानदारी से हर साल अगर तुम्हारा माल निसाब को पहुंच जाता है तो ईमानदारी से ज़कात अदा करो। तमाम उम्मतों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका हुक्म दिया है। बने इसराइल को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा अगर तुम नमाज कायम करोगे और ज़कात अदा करोगे, मेरे रसूलों पर ईमान लाओगे, उनकी मदद करोगे, वक़रज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना अल्लाह रब्बुल आलमीन को कर्ज हसना दोगे, लकफ़िरन्ना अन्कुम सय्यातिकुम अल्लाह रब्बुल आलमीन तुम्हारे गुनाहों को मिटा देगा और तुम्हें जन्नतों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें जारी होंगी। उसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल के अहद पैमान का जिक्र किया और फरमाया कि वही अखदना मीठा का बनी, हमने बनी इसराइल से अहद पैमान लिया कि तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा किसी की इबादत नहीं करोगे, वालदैन के साथ, रिश्तेदारों के साथ, मिस्कीनों के साथ हुस्न सलूक करोगे, लोगों से अच्छी बात करोगे, मीठी गुफ्तगू करोगे, वकीमुस्सला नमाज कायम करोगे, व आतुज़्ज़का और ज़कात अदा करोगे। उसी तरीके से इस्माइल अलैहिस्सलाम के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वकाना यअमुरु अहलहु बिस्सलाति वस्सलाह, वो अपने अहल को नमाज का और ज़कात का हुक्म देते थे और वो अपने रब के नज़दीक बहुत पसंदीदा थे। उसी तरीके से ईसा अलैहिस्सलाम के मुतालिक फरमाया कि उन्होंने अपनी कौम से कहा कि इन्नी अब्दुल्लाह, मैं अल्लाह का बंदा हूँ, आतानी अल किताब, अल्लाह ने मुझे किताब दिया है, वजअलनी नबिया और मुझे नबुव्वत से सरफराज किया है, और मैं जहाँ भी रहूँ मुझे मुबारक बनाया है, मुझे बाबरकत बनाया है, और मुझे मरते दम तक नमाज और ज़कात को अदा करने का हुक्म दिया है। जब तक मैं जिंदा रहूँ मैं नमाज कायम करता रहूँ और ज़कात अदा करता रहूँ, ईसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा कहा। और इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस उम्मत का हुक्म दिया, कुरान में बेशुमार आयतें, अकामुस्सला व आतुज़्ज़का, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, बेशुमार जगह नमाज के साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़कात का जिक्र किया। इससे ज़कात की अहमियत का अंदाज़ा होता है कि शरीयत में इसकी कितनी अहमियत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी में है मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यमन का गवर्नर बनाकर भेजा। जब आप उनको भेज रहे थे तो उनको कुछ आप तालीम दी, कहा क्या मुआज़ सुनो, तुम सबसे पहले उन्हें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देने के लिए कहना, अगर वो तुम्हारी इस बात को मान ले तो तुम उन्हें बताना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम पर नमाज को फ़र्ज किया है 5 वक्त, और अगर तुम्हारी इस बात को भी वो मान ले तब तुम उनको बताना कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम पर ज़कात को भी फ़र्ज किया है।
अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम पर ज़कात को भी फर्ज किया है कि हर साल तुम अपने माल में से ज़कात अदा करो। उसी तरीके से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशुमार अहादीस है वो इस बात की दलील है कि आपने ज़कात के ऊपर खूब जोर दिया है, खूब ताकीद किया। दीनी भाई और दोस्तों, और इसके अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार फजीलतें हैं, कुरान और हदीस में आए हैं। जो लोग ज़कात अदा करते हैं वो यकीनन बहुत खुश नसीब हैं, वो यकीनन बहुत खुश नसीब है, वो अपने माल की हिफाजत करते हैं, उनका माल शर से बच जाता है, वो खुद अपने माल की हिफाजत करते हैं। परंतु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हस्सिनु अमवालकुम बिज़्ज़कात, कि तुम अपने माल की हिफाजत करो ज़कात के जरिए। तुम ज़कात अदा करोगे तुम्हारे माल की हिफाजत हो जाएगी। हम में हर शख्स ये चाहता है कि हमारा माल बिल्कुल सेफ हो, नुकसान ना हो, घाटा ना हो, दुश्मनों के शर से बचा रहे, हासिदों के हसद से हमारा माल बचा रहे, हमेशा तरक्की हो। तो उसके लिए अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि तुम ज़कात अदा करो, यकीन तुम्हारा माल महफूज हो जाएगा हर चीज़ से। उसी तरीके से दीनी भाइयों और दोस्तों, ज़कात एक ऐसा अमल है कि बंदा अगर ईमानदारी से अदा करता तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसे लोगों को जन्नत में दाखिल कर देता। चुनांचे तिर्मिज़ी में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इत्तकुल्लाह रब्बकुम, अपने रब का तकवा इख्तियार करो, वसल्लू खमसकुम, पांच वक्त का नमाज पढ़ो, वसूमू शहरकुम, रमजान का रोजा रखो, और अपने माल में से ज़कात अदा करो, तदखुलुल जन्नत, फिर उसके बाद तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। तो ज़कात एक ऐसा अमल है जो बंदे को जन्नत में ले जाता है। उसी तरीके से ज़कात माल का शर ख़त्म कर देती है, माल के अंदर जो शर होता है, जो फितना होता है, ज़कात के ज़रिए वो तमाम शर ख़त्म हो जाता है। हाकिम की रवायत है, जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मैं अपने माल की ज़कात अदा करूं तो आपने फरमाया कि अगर तुम अपने माल की ज़कात अदा करोगे तो तुम्हारा माल शर से महफूज हो जाएगा, तुम्हारा माल शर से महफूज हो जाएगा। और एक दूसरी रिवायत में फरमाया कि इदा अद्दैत ज़कात मालक, जब तुम अपने माल की ज़कात अदा करोगे तो तुम खुद उस माल का शर ख़त्म कर दोगे, जो भी शर उस माल में होगा तो तुम खुद ख़त्म कर दोगे। अगर बंदा ज़कात अदा नहीं करता है तो उसका माल महफूज नहीं होता, उसका माल सेफ नहीं होता और शर से महफूज नहीं होता है। उसी तरीके से बहुत से लोगों को देखते हैं बहुत तरक्की करते हैं, बहुत तरक्की करते हैं, ज़कात अदा नहीं करते हैं, रातों रात उसकी पूरी पूंजी डूब जाती है, कभी ऐसा होता है पूरी फैक्ट्री में आग लग जाती है। तो ये माल की हिफाजत नहीं हो रही है, उसके माल में, उसके प्रॉपर्टी में शर दाखिल हो जाता है ज़कात अदा ना करने की वजह से। तो अगर बंदा ज़कात अदा करता है तो इसका खुद फ़ायदा, ये तो फ़र्ज़ है ज़कात अदा करना ही होगा, उसका सवाब आपको मिल रहा है, आपको उसका सवाब अलग से मिल रहा है। नमाज पढ़ना ये तो पढ़ना ही है, नहीं पढ़ेंगे तो जहन्नम में जाएंगे, रोज़ा रखना नहीं रखेंगे तो जहन्नम में जाएंगे। तो इस तरीके से ज़कात अदा करना है, तो ज़कात अदा हम करते हैं तो उससे हमारा फ़ायदा होता है, उससे हमारा ये फ़ायदा होता है कि हम खुशहाल ज़िंदगी गुजार सकते हैं, हमारा माल शर से महफूज हो जाता है, दुश्मनों के शर से, हासिदों की हसद से बिल्कुल पाक साफ हो जाता है और ख़ुद भी हम पाक हो जाते हैं, नफ्स का तज़किया होता है। तो इसका बहुत फ़ायदा है, लिहाजा ईमानदारी से ज़कात अदा करते रहना चाहिए। इसी तरीके से दीनी भाई और दोस्तों, ज़कात देने वाला क़यामत के दिन सिद्दीकीन के साथ, शहीदों के साथ होगा। उसी तरीके से ज़कात देने से अल्लाह रब्बुल आलमीन गुज़श्ता गुनाहों को माफ़ फरमा देता है, ये गुनाहों का कफ़ारा भी है। बंदा ज़कात अदा करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इस ज़कात की बरकत से उसके गुनाहों को भी माफ़ फरमा देता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम पर जिन चीज़ों को फ़र्ज किया है तो उनमें बहुत सारी हिकमतें हैं, मसलहतें हैं, सब चीज़ हमारे फ़ायदे के लिए। नमाज ही को आप ले लीजिए, इसमें अगर आप देखें तो बहुत सारा फ़ायदा हमारे लिए। इस तरीके से रोज़ा है, अब जानते हैं इसके कितने फ़वाइद है, इंसानी जिस्म के लिए कितना मुफीद है ये रोज़ा। इस तरीके से ज़कात है तो हम अदा करते हैं, तो ये इसका कनेक्शन माल से है,
तो माल में ये ज़कात बहुत काम आता है, माल को तमाम तरह की फितर से महफूज रखती है ये ज़कात, उसी तरीके से शर से महफूज रखती है ये ज़कात। साहिब माल को बुख़ल और कंजूसी से बचाती है, उसके नफ्स को पाक कर देती है, तज़किया करती है। इसलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़कात को फ़र्ज किया। जो लोग ज़कात अदा नहीं करते उनका क्या हाल है? जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं, साहिब इस्तेआत है, उनका माल निसाब को पहुंच चुका है या उतने सोने चांदी है जिनके ऊपर ज़कात फ़र्ज है, उसके बाद वो ज़कात पर टाल मटोल करते हैं, वक्त पर ज़कात अदा नहीं करते हैं, तो यकीन इनका बहुत बहुत बुरा अंजाम होने वाला है, बहुत बुरा अंजाम होने वाला है। ऐसे लोगों को उनके माल का तौक पहनाया जाएगा, उनके माल का तौक पहनाया जाएगा। आप समझ सकते हैं कि क्या हालत होगी ऐसे लोगों की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही बुखारी में फरमाया कि मन आता हूँ राह माल, कि जो शख्स अपने माल की ज़कात अदा ना करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें माल और दौलत से नवाजा है, मन आता हूँ राह माल फलम युअद्दी ज़कात, वाला अपने माल की ज़कात अदा ना करे तो क़यामत के दिन उसका माल जहरीले गंजे सांप की शक्ल इख्तियार कर लेगा। ये दुनिया में जो हम सांप देखते हैं वो सांप नहीं होगा, इससे भी ज़्यादा भयानक खतरनाक सांप होगा, जहरीला होगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी की रिवायत है, कि जो आदमी अपने माल की ज़कात अदा ना करता है तो उसका माल क़यामत के दिन जहरीले गंजे सांप की शक्ल इख्तियार कर लेगा, जिसके ऊपर दो स्याह नुक्ते होंगे, वो सांप उसकी गर्दन में लिपट जाएगा, उसको डसेगा, उसके गर्दन में लिपट कर उसको डसेगा और कहेगा मैं तेरा माल हूँ, मैं तेरा खजाना हूँ, जिसको तुम दुनिया में जमा कर करके रखते थे, बैंक में तुम रखा करते थे लेकिन तुम ज़कात अदा नहीं करते थे, तो ये जो पैसे थे तुम्हारे बैंक में वो पैसा अब मेरी शक्ल इख्तियार कर लिया, वही पैसा है लेकिन मैं हूँ सांप हूँ। उसको डसेगा, गर्दन में लिपटा रहेगा। उसी तरीके से बंदा जिस जिसकी ज़कात अदा नहीं करता, जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़र्ज किया है, सब चीज़ उसी तरह उसके गर्दन में लिपटेगा, तो पहनाया जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वल्लज़ीन यकनिज़ून अज़्ज़हबा वल्फिज़्ज़ता वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम। वल्लज़ीन यकनिज़ून अज़्ज़हबा वल्फिज़्ज़ता, जो लोग सोना चांदी को जमा कर करके रखते हैं, खजाना रखते हैं, ज़कात अदा नहीं करते हैं, वला युन्फिकूनहा फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में खर्च नहीं करते हैं, ज़कात अदा नहीं करते हैं, फ़बशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, उन्हें दर्दनाक अज़ाब की खुशखबरी सुनाइए। यौमयुम अलैहा फी नारी जहन्नम, जिस दिन उसके माल को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, उनके सोने चांदी को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, उनकी प्रॉपर्टी को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा, जिस जिस माल को उसने जमा करके रखा है और अल्लाह के रास्ते में नहीं लुटाया, कंजूसी किया है, खर्च नहीं किया है, तो क़यामत के दिन उसके माल को जहन्नम की आग में तपाया जाएगा। फतुकवा बिया जिबाहुम वजुनूबुहुम वज्रुहुम, फिर उसकी पेशानी को, उसकी पुष्ट, उसकी पीठ को दागा जाएगा। आप सोच सकते हैं जहन्नम की आग में सोने चांदी को तपाया जाएगा, फिर उसके बाद जहन्नम, जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं उसके पुष्ट को, पेशानी को, उसके बदन को उससे दागा जाएगा। हाज़ा मा करतुम लि अन्फुसिकुम, और उससे कहा जाएगा हाज़ा मा करतुम, लो ये तुम्हारा माल है, ये तुम्हारा खजाना है जिसको तुम जमा कर करके रखते थे, फज़ूकु मा कुंतुम तकनिज़ून, अपने खजाने का मजा चखो, दुनिया में तो बहुत मस्त रहा करते थे, खजाना जमा कर करके बहुत शोहरत लूटा करते थे, बहुत बड़े आदमी कहलाते थे कि मानो दौलत इसके पास है, मानो दौलत की रेल पेल है, बहुत सारी प्रॉपर्टी है, सोने चांदी के अंबार है, तो बहुत मजे लूटते थे दुनिया में। अब लो जलने का मजा चखो, अपने खजाने के जलने का मजा चखो। दिन भाई और दोस्तों, बहुत सख्त अजाब होने वाला है जो लोग अपने माल की ज़कात अदा नहीं करते हैं। उसी तरीके से देखें, ज़कात न देना कुफ्र शिर्क की अलामत है और हलाकत की बाइस है। जो लोग ज़कात अदा नहीं करते हैं उन्हें ये आयत ध्यान में रखना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि वैलुल लिल मुशरिकीन, वैल है, खराबी है, तबाही और बर्बादी है मुशरिकों के लिए, अल्लज़ीन ला यूतून ज़कात, जो ज़कात अदा नहीं करते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा जो लोग ज़कात अदा नहीं करते उनके लिए बैल है, खराबी है, तबाही है, बर्बादी है।
जकात की अदायगी में टाल मटोल करने वालों का क्या हाल है? देते हैं जकात लेकिन उसकी अदायगी में टाल मटोल करते हैं, साल पूर चुका है, दो महीना चार महीना उसी तरीके से ताखिर करते हैं, तो ऐसा शख्स मजबूर है, लानत जदर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सदका व खैरात में जकात में टाल मटोल करता है तो ऐसा शख्स मलबून है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से धुतकारा हुआ है, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से नसीब नहीं हो सकती है। दीनी भाई और दोस्तों, हम सब जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें क्या दिया है। सबको अपने माल का हिसाब है, कोई दूसरा नहीं जानता, अल्लाह रब्बुल आलमीन जानता और आप जानते हैं आपका माल हिसाब को निसाब को पहुंचा है या नहीं पहुंचा है। ईमानदारी से अगर आप जकात अदा करते हैं तो एक फ़र्ज अदा होता है, आपका माल पाक हो जाता है, आपका नफ्स पाक होता है, नफ्स का तस्किया होता है, आपके माल की हिफाजत होती है, शर से आपका माल महफूज हो जाता है। और अगर आप जकात अदा नहीं करते हैं तो आपका माल शर से महफूज नहीं होता है, आपके माल की हिफाजत नहीं होती है, और क़यामत के दिन इसी माल को जहन्नम में तपाया जाएगा, उसके बाद ऐसे लोगों के पीठ को पृष्ठ को दागा जाएगा। उसी तरीके से जहरीले सांप की शक्ल इख्तियार कर लेगा माल, जिस माल को हम जमा कर कर के रखते हैं यही माल हमारे लिए फितना बन जाएगा। और हकीकत यही है कि माल को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फितना कहा, फरमाया कुल उम्मति फितना, हर उम्मत का कोई ना कोई फितना जरूर रहा, वह फितनत उम्मती अलमान, और मेरी उम्मत का फितना माल है। अगर हम माल हलाल तरीके से कमाते हैं, हलाल तरीके से खर्च करते हैं, अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं, अपने माल की जकात अदा करते हैं तो यही माल हमको जन्नत में ले जा सकता है। लेकिन अगर हम इसी माल को नाजायज तरीके से कमा कर नाजायज जगहों में खर्च करते हैं, लोगों का हक अदा नहीं करते, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक अदा नहीं करते, तो यही माल हमारे लिए फितना बन जाएगा। अपने माल को फितना बनाना चाहते हैं या अपने माल को जन्नत में ले जाने का जरिया बनाना चाहते हैं? यकीनी बात है कि हम में से हर शख्स यही चाहता है कि ये माल हमारे लिए जन्नत में जाने का जरिया बने। तो जन्नत में जाने का जरिया कैसे बनेगा? अब सदका खैरात करिए, खूब बढ़ चढ़ कर अल्लाह के रास्ते में खर्च करिए। ये रमजान का महीना है, हर नेकी का सवाब बढ़ जाता है। नबी सल्लम हर नेकी करते थे इस रमजान में बहुत जोरों शोर से, तो सदका खैरात खूब कसरत से कीजिए डेली। अगर हो सके तो आप अल्लाह के रास्ते में कुछ पैसे दीजिए गरीबों को, मिस्कीनों को, अल्लाह के रास्ते में डेली आप कुछ ना कुछ खर्च करते रहिए। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते कि इसका आपको कितना सवाब मिलने वाला है और क्या आपको फ़ायदा मिलने वाला है। आप जानते कितनी कड़ी धूप है, कितनी तपिश है धूप में, रोज़ा रख रहे हैं और आप एहसास होता है बहुत ज़्यादा धूप की तपिश का। उसी तरीके से जब क़यामत का दिन होगा, भूखे प्यासे होंगे, नंगे बदन नंगे जिस्म होंगे, सूरज बिल्कुल कहाँ आ जाएगा, सर पर आ जाएगा, नफसी नफसी का आलम होगा, हर शख्स परेशान हाल होगा, बाप अपने बेटे से, बेटा अपने बाप से भागेगा, माँ अपने बेटे से भागेगी, शौहर बीवी से, बीवी शौहर से भागेगा, एक दूसरे को देखना पसंद नहीं करेगा, सबकी अपनी अपनी हालत होगी। कोई आदमी पसीनों में डूबा होगा कंधों तक, कोई घुटनों तक, कोई कमर तक, जिसम से निकलने वाला पसीना इस तरह खोल रहा होगा जिस तरह कढ़ाई में उबलता हुआ तेल खोलता है, पूरा मैदान सन्नाटा होगा, चटियल मैदान होगा, कहीं पर साया दर दरख्त नहीं होगा, कहीं पर आपको साया नसीब नहीं होगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लू मरीन फी सदका, कि क्यामत के दिन सदका करने वाला अपने सदके के साये के नीचे होगा। जो लोग क्यामत को, जो लोग इस दुनिया में सदका और खैरात करते हैं, अल्लाह के रास्ते में माल लुटाते हैं, खर्च करते हैं, तो यही माल सदका बन जाएगा, यही माल साया बन जाएगा और उसको ठंडक पहुंचाएगा। तो हम में से हर शख्स यही चाहेगा कि क़यामत के दिन हमें कुछ आराम मिल जाए, धूप से बचने के लिए कुछ साया नसीब हो जाए। तो आप अपने माल की ज़कात अदा कीजिए, सदका व खैरात कीजिए। आप एक रुपया खर्च करेंगे, आप जानते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इसको इस एक रुपया का आपको 700 गुना ज्यादा देगा, बल्कि उससे भी बढ़ा कर देता है। तो ये मत सोचिए कि माल कम हो जाता है, ये घटिया सोच है, ये मुसलमानों की सोच ऐसी नहीं होनी चाहिए। तो बिला फिक्र, बिला खौफ व खतर आप माल खर्च कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिलाल,
अब अनफिक वाला तक्ष मिन दिल अर्श इक्लाला, अब बिलाल तुम अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, अर्श वाले की तरफ से फक्र फाका का डर मत करो, खौफ मत खाओ कि तुम्हारा अमल खत्म हो जाएगा, फक्र फाका का खौफ मत खाओ अर्श वाले की तरफ से, बस अल्लाह के रास्ते में अमल खर्च करते रहो, सोचो समझो नहीं। आज हम हजार बार सोचते हैं अगर कुछ देने की बारी आती है अल्लाह के रास्ते में तो, जेब में पैसे रहते हैं लेकिन हाथ नहीं जाता, हाथ ऐसा लगता बिल्कुल छल हो जाता है। दीदी भाई और दोस्तों, ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने माल को पाक करें। ये महीना है कि हम नफ्स की भी तथहीर होती है, उसी तरीके से अपने माल को भी पाक कर लीजिए, सदका व खैरात कीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन से हम दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को सदका व खैरात करने की तौफीक अता फरमा। जो लोग साहिब निसाब हैं, जो लोग साहिब इस्तेदात हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन को तौफीक दे कि वो ईमानदारी से ज़कात अदा करें। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों की नमाज, रोज़ा, सदका व खैरात, ज़कात को कबूल फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन रोज़े की हालत में जो हमसे गलती होती है अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको दरबदर कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो लोग हमें से बीमार है उनको शिफाए कामला और आदिल अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ये जो बीमारी फैली हुई है हम सब मिलकर तुझसे दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बीमारी को जल्द से जल्द हमसे ख़त्म कर दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन दुनिया में अमन और सुकून दे, सेहत और आफियत दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन तो अपनी रहमत बरसा और इस वबाई बीमारी को अल्लाह रब्बुल आलमीन तो ख़त्म कर दे। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन इन्नहु तआला जवारुन करीमुन मलिकुन गफूरुन रहीम।